प्यारे दोस्तों, अजीज़ साथियों, इस वक्त सूरत का हाल बहुत ज़्यादा ख़राब है। जैसे कि आप इस वीडियो में देख सकते हो कि पुलिस वहाँ किस तरह लोगों की मदद कर रही है। तो दोस्तों, अल्लाह से हम भी दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे मुल्क में रहम व करम का मामला फरमाए। जो लोग परेशान हैं, अल्लाह उनकी परेशानी से उनको निकलने की जल्द से जल्द तौफीक अता